Assalamu alaikum everybody. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं मौजूद हूँ वाल्टन रेलवे स्टेशन जो कि कराची पोर्ट से 1208 किलोमीटर दूर है और लाहौर से बहुत ही नज़दीक है। सब स्टेशन है लाहौर का और इधर आज हम रेल फैनिंग करेंगे और आपको कुछ स्टेशन विज़िट करवाएंगे। लाहौर के बहुत ही नज़दीक है जो कि ये अंदर आने का रास्ता है और इधर इस प्लेटफार्म पर कोई भी ट्रेन नहीं स्टॉप करती, सिर्फ गुज़रने वाली ट्रेन आती हैं। ये स्टेशन का बरामदा है, पार्सल गोदाम का रूम, स्टेशन मास्टर का रूम और उससे आगे इंतज़ार का दर्जा अव्वल और एक अदद स्टैंड पड़ा हुआ है जिसके साथ पहले वक्तों में आग बुझाने के आलात मौजूद थे इसके ऊपर। प्लेटफार्म 4 लाइन पर मुश्तमिल है जो कि 2 हैं मेन लाइन अप और डाउन और 2 हैं। मैं मौजूद हूँ प्लेटफार्म नंबर 1 पर और इसके साथ ही है डाउन साइड की लूप लाइन और जो कि प्लेटफार्म नंबर 2 है उस पर एक कोल होपर ट्रेन खड़ी है काफ़ी देर से। मैं काफ़ी दिन से देख रहा हूँ इधर से गुजरते हुए, ये ट्रेन इधर ही खड़ी है काफ़ी दिन से। और दोस्तों पहला एक्शन आप देखेंगे 9 अप अलामा इकबाल का जो से कराची से कल रवाना हुई थी और आज 3 घंटे 45 मिनट लेट चल रही है सियालकोट के लिए। स्टेशन पर देखा जाए तो बहुत ही कदावर दरख्त लगे हुए हैं काफ़ी तादाद में, दोनों तरफ ही प्लेटफार्म के, प्लेटफार्म नंबर 1 और प्लेटफार्म नंबर 2 पर भी। मौसम की बात की जाए तो उम्मीद हुआ है, बादल बने हैं आसमान पर, बहुत ही नेचुरल व्यू आ रहा है। जी तो दोस्तों पहला एक्शन है 9 अप अलामा इकबाल कराची से सियालकोट के लिए, ZCO लीड पर है। ZCO 306323 9 अप आज कम से कम 3 घंटे 45 मिनट लेट चल रही है बारिशों की वजह से। अभी शाम के 4:25 हुए हैं और लाहौर से निकलकर कराची जाने के लिए 34 डॉन पार्क बिज़नेस एक्सप्रेस लाहौर रेलवे स्टेशन से निकल चुकी है जो कि कुछ ही देर में इधर से थ्रू पास करेगी वाल्टन रेलवे स्टेशन से। और इधर इसका स्टॉप नहीं है, इससे वाल्टन से आगे को लखपत का रेलवे स्टेशन आता है, वहाँ वो स्टॉप करेगी 2 मिनट का। जी तो दोस्तों 34 डॉन पार्क बिज़नेस एक्सप्रेस क्रॉस करने लगी है और स्टेशन के अमले का एक आदमी असिस्टेंट ड्राइवर को PLC कलेक्ट करवाएगा, जो कि रैकेट उसने अपने हाथ में पकड़ा हुआ है।
आज ZCU लीड कर रहा है। ये 34 डॉन पार्क बिजनेस सर्कस। देखो ये खड़े हैं कॉल ऊपर और मैं आ गया हूँ प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर। बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, सरसब्जा ग्रास पूरे स्टेशन पर ही है। दरख्त भी लगे हैं काफ़ी अच्छे। अभी हम वापस चलते हैं प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर और उधर जाके इंतज़ार करते हैं 7 अप तेज़गाम का, जो कि वो भी आज 3 घंटे लेट चल रही है रावलपिंडी के लिए। तो इधर से हम क्रॉस करेंगे इनके ऊपर से। कि लाइट्स तो विजिबल नहीं हो रही 7 अप की, लेकिन हम ट्रैकर पे देखते हैं कि अभी कहाँ पहुँची है 7 अप। और एक अदद बेंच पड़ा है स्टेशन पर, जिस पे बैठकर हम वेट करेंगे। और साथ ही एक छोटी सी शॉप है, कॉफ़ी शॉप, चाय वगैरह मिलती है, बिस्किट समोसे। अगर आप इधर आएँ विज़िट करें तो आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जी तो दोस्तों, असर की अजान के बाद 7 अप तेज़गाम क्रॉस करने लगी है। पूरे 5 बजे हैं शाम के और 7 अप तेज़गाम को लीड कर रहा है आज GU40 9040।
लाइट्स विजिबल हो गई हैं। रावलपिंडी की क्वीन 7 अप तेजगाम। जी तो नाजरीन 1 घंटा 30 मिनट वेट करने के बाद 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस लाहौर से निकल चुकी है। आज कम से कम 1 घंटा 15 मिनट लेट है 40 डाउन, और इस वक्त टाइम हुआ है 5:40। 40 डाउन जाफर एक्सप्रेस को लीड कर रहा है GU20। रेलवे का अमला PLC कलेक्ट करवाते हुए। फोर 557। बिजनेस क्लास ग्रीन लिवरी। ये तो नाजरीन अभी वक्त होता है कराची एक्सप्रेस 15 अब लीड कर रहा है HGMU 30 8211। कराची एक्सप्रेस आज 6 घंटे लेट चल रही है अपने मुकर्रर वक्त के। जी तो नाजरीन हमें दीजिए अब इजाज़त। काफ़ी वक्त गुजार लिया है वाल्टन रेलवे स्टेशन पर, तो वीडियो सब्सक्राइब कर दें हमारा चैनल, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कीजिए, और हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहेंगे।
पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।